गुड मॉर्निंग क्लास, वेलकम अगेन टू योर मैथ्स क्लास। सो स्टूडेंट्स, इन दिस क्लास वी विल अंडरस्टैंड अबाउट द सब्स्ट्रैक्शन। सब्स्ट्रैक्शन इज अवर न्यू टॉपिक, ओके। सो फ्रॉम टुडे वी विल अंडरस्टैंड दैट हाउ वी सब्स्ट्रैक्ट the digits and what are the basic rules of subtraction and properties. Okay, so now we will start with the topic subtraction of 7, 8 and 9 digit numbers. Okay, so in this we will understand that what are the basic rules of subtraction 8 and 9 digit numbers. So here first we will write the number according to the place value chart. Okay, in chapter number 1 we understand that how we have to write the numbers in the place value chart. Okay, so first that the digits we have to place in the place value chart, and the next is first we will write the larger digit at the top. Okay, means सबसे पहले हम larger यानी greater digit को लिखेंगे, and after that we will write the smaller digit. Okay, because it is not possible to subtract the larger digit from the smaller digit. Okay, so first we will write the larger digit, and after that we will write the smaller digit. Okay, so here we will understand about the example number 1. In this example you can see that we have to subtract these two digits. Okay, so first step is that we will arrange the digit in the place value chart. Then after we will write the greater digit and then the smaller digit. Now we will start the subtraction. So as you studied in your previous class that we will subtract the number according to their places. यानी ones को हम वन से subtract करते हैं, tens को टेन से subtract करते हैं, thousand को thousand से करेंगे, lakh को lakh से करेंगे. Okay, so that is the next rule. You can say that here you can see that first we subtract four. Okay, we subtract 3 from 4 and we got the answer 1. 4 is a bigger digit and 3 is a smaller, so easily we can subtract it. Again similarly at 10th place we subtract 1 from the 7 and we got the result 6. Then at 100th place we subtract 2 from the 6, we got 4. So similarly we subtract all the numbers and finally we get the answer. Okay, but if that the problems come arises when you have a smaller digit at top and below you have a greater digit, then how you will subtract the numbers? Means आपके टॉप प्लेस पे क्या हो, स्मॉलर डिजिट हो, और बॉटम प्लेस पे क्या हो, बिगर डिजिट हो. देन इट इज़ वेरी मच प्रॉब्लमेटिक कि आप इसको सब्स्ट्रैक्ट कैसे करेंगे. सो इन दैट केस वी विल यूज द कैरी फॉर्मूला. ओके, यू हैड लर्नड इन योर प्रीवियस क्लासेस इन क्लास 3rd, 4th दैट हाउ वी सब्स्ट्रैक्ट द डिजिट्स आफ्टर टेकिंग द कैरी. ओके, सो हेयर वी विल take a quick revision in the example form. Okay, so here we have two digits and we have to subtract. So first we will
place according to the place value chart. Then we will write the greater digit at top and smaller digit at bottom. Then we will start the division. Okay, first we will divide ones place number, that is a, then 9 is a greater and 7 is a smaller, then we will easily subtract 7 from the 9 and we got the answer 2, right? But when you will see the tens place, 5 is a smaller digit and 6 is a bigger digit. So it's not possible to subtract 6 from the 5, then in that case we will borrow from the 100 place. Okay, then we borrow from the 1, from 8, and now 5 becomes 15. क्या हो गया, जब हमने 8 जो है, 1 जो है 100 place से carry forward किया 10th place पे. 10th place पे क्या number था, 5, then it become 15. And now we can subtract 6 from the 15 and we got the answer 9. But what happened at 100 place? 8 से हमने क्या किया? 1 carry कर लिया था. तो अब यहाँ पे 8 ना बच करके कितना बचेगा? 7. And now we will subtract 4 from the 7. Okay? So similarly we will go to the 1000, 10,000 and lakh place and we will easily subtract the digits. Okay, so that is a very simple, you can say that for you all. Now we will move to our exercise. Okay, so in this exercise you can see that you have to subtract the digits and that is very simple for you because you have know the basic rules that how you have to subtract the digits. First you have to write the digit in the place value chart and then you will write the bigger digit and then you will subtract the numbers. Okay, so question number 1, 2, and 3, all the questions are very same and only you have to follow the steps which we discussed in the examples. Okay, so try to solve the questions of the subtraction and now we will see the story sums. Okay, so in the story sums, that question is given in the story form. So first we have to understand that what they are trying to say in the question. This question mein kya story di gayi hai, kya statement diya gaya hai, and then we will try that isme kya unhone kaha hai and what they are asking to find us, कि हम उस question से क्या पता करके निकालें. Okay, so that is the main thing you have to find. Okay, so before solving the question, the most important thing that we have to understand the statement very clearly. हमें statement को बहुत अच्छे से समझना होगा. Okay, so when we go to the subtraction stories, okay, so there is a one common thing कि हमेशा वो subtraction में डिफरेंस की बात करेंगे एंड वट इज़ द डिफरेंस, हाउ मैनी मोर, वट इज़ द अमाउंट इज लेफ्ट, सच काइंड ऑफ वर्ड विल कम इन द स्टेटमेंट एंड देन यू विल रिकग्नाइज दैट ओके वी हैव टू सब्सट्रैक्ट द डिजिट्स एंड देन वी विल फाइंड द आंसर. ओके, हियर एग्जाम्पल इज गिवन. इन दिस एग्जाम्पल यू कैन से दैट अ स्पोर्ट्स गुड फैक्ट्री मैन्युफैक्चर्ड 35,32,466 items in this year and they had manufactured this item next year. How many more items this manufactured this year? यानी इस साल उन्होंने कितने items manufactured ज़्यादा की. अभी sports goods factory का मतलब हो गया एक ऐसी factory जो sports का सामान बनाती है और मैन्युफैक्चर्ड का मतलब होता है बनाना, ठीक है. देन यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है कि इस साल इतने आइटम्स का मैन्युफैक्चर हुआ था एंड लास्ट में उन्होंने इतने ज़्यादा का किया था. सो इन्होंने क्या क्वेश्चन में पूछा दैट हाउ मैनी मोर, यानी कितने ज़्यादा आइटम्स का मैन्युफैक्चर इस साल हुआ, मतलब
अगर हम ऐसे बोले कि इस साल आपको 100 रुपीज़ मिले थे और इस मंथ आपको 100 रुपीज़ मिले और पिछले मंथ में आपको लास्ट मंथ में आपको 20 रुपीज़ मिले थे, तो इस महीने में आपको कितने ज़्यादा मिले? 80 रुपीज़ हमें ज़्यादा मिले। सिमिलरली यहाँ पे भी हमें क्या करना है, वी विल सब्स्ट्रैक्ट द 35,32,446 and 24,21,234। हम स्मॉलर डिजर्ट को ग्रेटर डिजर्ट से सब्स्ट्रैक्ट कर देंगे। सो वी विल अप्लाई द सेम फॉर्मूला, फर्स्ट वी विल अरेंज इन द प्लेस वैल्यू फॉर्म एंड देन वी विल राइट ग्रेटर डिजिट एट टॉप एंड आफ्टर द स्मॉलर डिजिट एट बॉटम एंड देन वी सब्स्ट्रैक्ट द नंबर्स। ओके, सो हेयर यू कैन सी, ओके, 35 lakh इज अ ग्रेटर डिजिट, सो वी राइट एट द टॉप एंड 24 lakh डिजिट इज अ स्मॉलर डिजिट, सो वी विल राइट एट द बॉटम प्लेस एंड वी स्टार्ट सब्स्ट्रैक्टिंग एंड देन हेयर वी गॉट द आंसर। ओके, सो सब्स्ट्रैक्शन सम्स आर वेरी सिंपल, ओनली यू नीड अ प्रैक्टिस। जितने ज़्यादा आप सब्स्ट्रैक्शन की प्रैक्टिस करेंगे उतने ईजी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर ले जाएंगे। नेक्स्ट, हेयर वी हैव एक्सरसाइज 3.2। ओके, इन दिस एक्सरसाइज यू हैव ऑल द सम्स इन अ स्टोरी फॉर्म, मीन्स वर्ड प्रॉब्लम, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन, अब इसको आप कुछ भी कह सकते हैं। मतलब क्या है, आपको स्टोरी एक स्टेटमेंट बना के दिया गया एंड यू डायरेक्ट इनडायरेक्टली वो आपसे पूछना चाहते हैं। ओके, एक क्वेश्चन में क्या दिया है और क्या आपसे बात कर रहे हैं, तो देन हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले समझना है दैट वॉट दे आर ट्राइंग टू से इन द क्वेश्चन, वो क्वेश्चन में क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, देन वी विल सी द ए पार्ट, आई थिंक ऑफ अ नंबर, मैंने एक नंबर के बारे में सोचा है। ओके, इफ आई एडेड 32,29,873 टू इट, आई गेट 44,67,287, व्हाट इज़ द नंबर। इन्होंने कहा हमारे पास कोई एक नंबर था, उस नंबर में हमने 32,29,873 को ऐड किया, हमारा रिजल्ट क्या आता है, 44,67,287। तो उन्होंने पूछा व्हाट इज़ द एग्जैक्ट नंबर। मैंने आपसे क्या कहा कि आपके पास कुछ टॉफीज थी और अगर उन टॉफीज़ में हम 3 टॉफीज़ और मिला देते हैं तो आपके पास 10 टॉफीज़ हो जाती है। यानी कुछ टॉफीज़ थी, हमको नहीं मालूम था कितनी टॉफीज़ हैं, उसमें हमने 3 टॉफीज़ और मिला दी, हमारे पास 10 टॉफी हो जाती है। हमें कैसे पता चला, 3 हमने मिला दिया तो हमारे पास 10 हो गई, तो किस में 3 मिलाया हमने, हमने 7 में 3 मिलाया तभी तो 10 हुआ। अभी हमको कैसे पता चला, ये हमको सब्सट्रैक्शन के थ्रू पता लगा कि 10 में से हमने 3 माइनस कर दिया तो हमको 7 मिल गया। यानी रिजल्ट में हम, ये जो रिजल्ट था उसमें से अगर हम उस नंबर को माइनस कर देते हैं तो हमारे पास आंसर आ जाता है। देन व्हाट वी विल डू, वी विल सब्सट्रैक्ट द नंबर फ्रॉम द रिजल्ट। रिजल्ट जो हमारे पास आया, रिजल्ट क्या आया है, हमारे पास आया है 44,67,287। इसमें से हमें क्या माइनस करना है, 32,29,873। जैसे ही आप माइनस कर दोगे आपको आंसर मिल जाएगा एंड द आंसर यू विल गेट दैट विल बी द नंबर। ओके, सो सी दैट वाज अ वेरी सिंपल, ओनली इन्होंने क्या किया, इन्होंने स्टेटमेंट को थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स कर दिया, थोड़ा सा इन्होंने डिफिकल्ट बना दिया। नाउ वी विल अंडरस्टैंड द ई पार्ट, 4,32,49,000 ब्रिक्स वर बॉट टू मेक अ हाउसिंग कॉम्प्लेक्स। एक हाउसिंग कॉम्प्लेक्स को बनाने के लिए 4,32,49,000 ब्रिक्स को लेकर के आए। हाउएवर दस डिजिट ऑफ ब्रिक्स वर यूटिलाइज्ड, यानी इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि इतनी ब्रिक्स को हम ले करके आए और इतनी ब्रिक्स का यूटिलाइजेशन हो गया, तो कितनी ब्रिक्स आपके पास बच गई, हाउ मैनी ब्रिक्स वर लेफ्ट बिहाइंड, कितने बच गए। आपके पास 100 रुपीज़ थे, उसमें से आपने 40 रुपीज़ यूज़ कर लिए,
तो कितने रुपीस बचे? 60 रुपीस बचे ना आपके पास। सो सिमिलरली हमें क्या करना है, जितने हमारे पास थे और जितने हमारे यूज होंगे उनको हम आपस में क्या कर देंगे, सब्सट्रैक्ट कर देंगे। सो हियर यू कैन सी दैट द क्वेश्चंस आर वेरी इजी एंड यू कैन इजीली सॉल्व द क्वेश्चन आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द स्टेटमेंट। ओके, नाउ वी विल मूव टू द अनदर टॉपिक, दैट इज अ प्रॉपर्टीज ऑफ सब्सट्रैक्शन। So here we will understand that what are the main properties of subtraction. Properties means that you can say that the basic rules little bit जो subtraction के cases में applicable होते हैं। तो first is that when we subtract zero from the number, the difference is number itself। यानी अगर हम किसी number से zero को minus करते हैं तो answer में हमारा number वही repeat हो जाता है। जैसे 2 में से अगर हम zero less करेंगे तो क्या आएगा, 2। 100 में से अगर हम जीरो लेस करें तो आंसर क्या आता है, 100। मीन्स वही डिजिट जो हमारे पास थी वही रिपीट होकर के हमारा क्या बन जाती है, आंसर बन जाती है। ओके, एंड द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज दैट व्हेन अ नंबर इज सब्सट्रैक्टेड फ्रॉम अ द सेम नंबर, यानी किसी भी नंबर को अगर हम उसी नंबर से सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, 2 को अगर हम 2 से सब्सट्रैक्ट कर देते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, 0। वही इन्होंने कहा है दैट व्हेन अ नंबर इज सब्सट्रैक्टेड फ्रॉम द सेम नंबर द डिफरेंस इज 0। अगर एक नंबर को उसी सेम नंबर से डिफरेंस कर दे, उसका सब्सट्रैक्शन कर दे तो हमारे पास क्या आंसर आता है, वी गॉट आंसर 0। ओके, नाउ हियर इज अवर एक्सरसाइज दैट इज इन द फॉर्म ऑफ फिल इन द ब्लैंक्स। जो हमने प्रॉपर्टी को पढ़ा है उसी प्रॉपर्टी के बेस पे हमको इसको फिल करना है। ओके, सो फर्स्ट पार्ट हम देख सकते हैं, 14,87,652 में हमने ऐसा क्या माइनस कर दिया कि हमारे पास वही रिजल्ट रिपीट होकर क्या है। तो हियर यू कैन सी दैट इज रिलेटेड टू द प्रॉपर्टी नंबर 1 एंड दैट आंसर विल बी 0। यानी हम इस डिजिट में अगर 0 माइनस करते हैं तो आंसर क्या आ जाता है, सेम वही डिजिट रिपीट होकर के आ जाती है। अगर हम डी पार्ट को देखें तो इसमें क्या लिखा हुआ है, आंसर में 0 आ गया। तो 0 आंसर कब आता था, जब उसी डिजिट को सेम उसी डिजिट से माइनस कर देते थे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेम यही डिजिट हम फिल कर देंगे, 3,87,19,014 को अगर हम उसी से माइनस कर देंगे तो आंसर में क्या आ जाएगा, 0 आ जाएगा। तो हेयर वी कैन सी दैट इज अ वेरी सिंपल एक्सरसाइज यू कैन से। ओके, नाउ दैट इज अ नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज अ चेकिंग सब्सट्रैक्शन बाय एडिशन, कि हम एडिशन करके कैसे पता करें कि हमने जो सब्सट्रैक्शन किया है वो सही है। तो फर्स्ट रूल इज कि जब हमने उनको क्या किया था, प्लेस वैल्यू फॉर्म में पुट किया था तो हमारे पास एक स्मॉलर डिजिट थी, और एक जब हमने सब्सट्रैक्शन किया तो हमारे पास क्या निकल के आता है, रिजल्ट निकल करके आता है। एक हमारे पास क्या है, स्मॉलर डिजिट है और एक हमारे पास रिजल्ट है। जब स्मॉलर डिजिट और रिजल्ट को हम ऐड कर देते हैं और जो आपका आंसर आता है, अगर वो आंसर आपका बिगर डिजिट के सेम एज इट इज है, देन मीन्स कि आपका सब्सट्रैक्शन सही है। अगर वो गलत आता है तो इसका मतलब आपका आंसर सही नहीं है। अब यहाँ पे हमने कंपेयर किया तो यहाँ पे 54 5,47,86,465 था, और यहाँ पे आपका जो डिजिट वेरिएशन हुआ है वो यहाँ पे हुआ है। देखिए यहाँ पे क्या है, 7 है और यहाँ पे 6 है, तो आंसर में क्या हो गया, वेरिएशन हो गया और हमारा आंसर इसका मतलब सही नहीं है। बट इन द सेकेंड विन केस वी सॉ दैट आवर डिजिट्स आर सेम एंड इट मीन्स दैट आवर आंसर इज करेक्ट। सो वॉट यू विल डू, यू विल ऑल्सो चेक द क्वेश्चंस इन द फॉर्म ऑफ द एक्सरसाइज। सी दिस क्वेश्चंस यू हैव टू गिव इन अ सॉल्व सब्सट्रैक्शन, एक आपको सॉल्व करके दिया गया है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ रिजल्ट फॉर्म को पता करना है कि, यानी आपको सिर्फ क्या करना है, एडिशन फॉर्म अप्लाई करना है, बाकी आपको कुछ भी सॉल्व इसमें नहीं करना है। तो अगर हम फर्स्ट पार्ट को देखें तो हम क्या करेंगे, स्मॉलर डिजिट और रिजल्ट को ऐड करेंगे। अगर हमारा रिजल्ट किसके बराबर आ जाता है, ग्रेटर डिजिट के बराबर आ जाता है तो हमारा सब्सट्रैक्शन सही है, अगर नहीं आता है तो हमारा सब्सट्रैक्शन क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। ओके, सो स्टूडेंट्स जस्ट प्रैक्टिस योर सम्स एट योर होम। ओके, यूटिलाइज योर टाइम
by studying your maths, because maths is a very much interesting topic. Okay, जितना ज़्यादा आप maths को लगाओगे उतना ज़्यादा ही आपको maths आएगी. Mathematics wants more and more practice, so practice your sums at your home and utilize your time. Thank you so much. We will meet in the next class with new topic. Okay.